कफ सिरफ चोरा चालाणकारी फिल्म स्टाइल काबू कला पुलिस। एक बोलेरो रे कफ सिरफ धरी फेरार मारिबा बेले फायरिंग करिथिला पुलिस टीम। बोलेरोटी एक स्टॉल को धक्का दी अटकी जिबा परे पुलिस गाड़ी रे थिबा 4 निशा व्यापारी को गिरफ्त करिथिला। बलांगीर लोईसिंगा थाना भालिया मुंडा छकरे देखबाक मिलिथिला दृश्य। बोलेरो रे कफ सिरफ बोझेई करी 4 जण निशा व्यापारी बेआईन भाव चालाण करथिबार खबर पाइथिला बरगड़ पुलिस रो स्पेशल टीम। पुलिस टीम बोलेरो को पछपटू पिछा करिथिला। भालिया मुंडा छक दे बोलेरो फेरार होगा उद्यम करुवा बेले काबू कर पुलिस, किंतु जनबसति भितर पुलिस फायरिंग करी फिल्म स्टाइल निशा व्यापारी को काबू करने घटना को नहीं आपत्ति उठाई स्थानीय लोके। तेज फायरिंग ना नहीं से संपर्क में स्पष्ट सूचना मिल पारि ना। सेपटे घटना संपर्क में बरगड़ किंबा बलांगीर पुलिस मुह खोलुना। कफ सिरफ चोरा चालाणकारी फिल्म स्टाइल काबू कला पुलिस। एक बोलेरो रे कफ सिरफ धरी फेरार मारिबा बेले फायरिंग करिथिला पुलिस टीम। बोलेरोटी एक स्टॉल को धक्का दी अटकी जिबा परे पुलिस गाड़ी रे थिबा 4 निशा व्यापारी को गिरफ्त करिथिला। बलांगीर लोईसिंगा थाना भालिया मुंडा छकरे देखबाक मिलिथिला दृश्य। बोलेरो रे कफ सिरफ बोझेई करी 4 जण निशा व्यापारी बेआईन भाव चालाण करथिबार खबर पाइथिला बरगड़ पुलिस रो स्पेशल टीम। पुलिस टीम बोलेरो को पछपटू पिछा करिथिला। भालिया मुंडा छक दे बोलेरो फेरार होगा उद्यम करुवा बेले काबू कर पुलिस, किंतु जनबसति भितर पुलिस फायरिंग करी फिल्म स्टाइल निशा व्यापारी को काबू करने घटना को नहीं आपत्ति उठाई स्थानीय लोके। तेज फायरिंग ना नहीं से संपर्क में स्पष्ट सूचना मिल पारि ना। सेपटे घटना संपर्क में बरगड़ किंबा बलांगीर पुलिस मुह खोलुना।